सो हेलो गाइस, डिमांड ऑफ चैनल में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों आज करेंगे अनबॉक्सिंग एप्पल के वॉच सीरीज 3 की। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, जानते हैं इसके स्पेसिफिकेशन और फीचर्स के बारे में। तो करते हैं बॉक्स पैकेजिंग की बात। तो बॉक्स पैकेजिंग काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी स्लिम और लंबे शेप का इसका डब्बा आपको मिल जाता है। बात करें बॉक्स के साइड की, तो यहाँ पे आपको मिलता है जो आपका वॉच का यहाँ पे आपको इमेज मिल जाता है, एप्पल का लोगो मिलता है, वॉच सीरीज 3 42 mm केस, स्पेस ग्रे एल्यूमिनियम स्पोर्ट बैंड ब्लैक कलर के वेरिएंट में है। बात करें अगर साइड की, तो हर तरफ बॉक्स पूरी तरह से प्लेन है, कुछ भी नहीं है। पीछे इसके कुछ स्पेसिफिकेशन लिखे हुए हैं, क्या है नहीं है वो मैं आपको फोटो के जरिए बता दूंगा। यहाँ पे इसकी एमआरपी वगैरह है। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। बॉक्स पैकेजिंग काफ़ी अच्छा है, जस्ट लाइक ये शॉर्ट हॉकी के जैसा हो गया, एकदम सॉलिड टाइप का, मारने में मज़ा आएगा, मजाक का। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं क्या कुछ है इसके अंदर। तो ये भी खुलता है वन प्लस के बॉक्स के ही जैसा। तो चलिए इसे फटाफट खोल देते हैं। तो ये खुल गया डायरेक्ट अपने पास, और बॉक्स की क्वालिटी ज़बरदस्त है यार, बड़ा काम का चीज़ दिया एप्पल वालों ने। बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है डिज़ाइंड बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया। ऐसे गोल्ड जिम भी कैलिफोर्निया का है, तो एप्पल भी कैलिफोर्निया का है। तो चलिए इसे यहाँ से खोल देते हैं फटाफट। तो जैसे हम लोग फर्स्ट एनवेलप हटाते हैं, तो यहाँ पे कुछ पेपर वर्क्स, कुछ स्ट्रैप आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है। सामने में मिलता है आपको एप्पल वॉच 42 mm स्पेस ग्रे एल्यूमिनियम, और इसे भी निकाल देते हैं इस बॉक्स को कुछ इस तरह से। अभी ये हाथ मैंने खाली इसलिए रखा क्योंकि मुझे ये पहन के टेस्ट करना है। इसे निकाल देते हैं। तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एक चार्जर। ये नॉर्मल चार्जर है जो आपके आईफोन के सीरीज़ में मिलता है, आईफोन 6s में, 5 में, जो भी मिलता है उस तरह का मिलता है। यहाँ पे आपको एक मिल जाता है क्रैडल चार्जर। ये क्रैडल चार्जर लगभग लगता है फॉसिल क्यू मार्शल जैसा सेम, लेकिन इसका यहाँ पे वेट काफ़ी अच्छा है, क्रैडल की क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो क्रैडल का अगर पैकेट हम लोग खोल देते हैं, तो ये यहाँ पे कुछ इस तरह से ये खुल जाएगा और ये निकल गया। कर देते हैं इसको साइड में। लेंथ की अगर बात करें तो 1 मीटर से कुछ ज़्यादा ही इसकी लेंथ है। लेंथ बढ़िया है, बोर्ड से लेकर के जहाँ तक आप इसे चार्ज लगाएंगे वहाँ तक ये आ जाएगा। अब करते हैं इस बॉक्स के अंदर। इस बॉक्स के अंदर क्या है? इस बॉक्स के अंदर आपको मिलता है सबसे पहले एप्पल वॉच लिखा हुआ एक प्लेन सा स्टिकर नहीं है ये, बस यहाँ पे ब्रांडिंग इसकी दी हुई है। यहाँ पे आपको मिलता है यूज़र मैनुअल, आप कैसे इसके डिस्प्ले के इस्तेमाल करें, कैसे इसका क्राउन आप रोटेट करें, साइड बटन आपको कैसे प्रेस करना है, डबल टैप करने से एप्पल पे आ जाता है, प्रेस एंड होल्ड टू मेक एन इमरजेंसी कॉल, SOS वगैरह आ जाता है, प्रेस टू व्यू एप्स, मतलब ऐप्स के लिए भी आप इसे प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पे कैसे इसको चार्ज लगाना है वो सारा कुछ इसमें बताया हुआ है। यहाँ पे है कि बैंड को किस तरह से निकालना है, यहाँ पे क्लिक करके फिर स्लाइड इन स्लाइड आउट करेंगे तो ये निकल जाएगा। एप्पल वॉच एंड आईफोन सपोर्ट के लिए आपको यहाँ पे सारा कुछ दिया हुआ है। यहाँ पे प्लेन सा पेपर है। यहाँ पे भी एक क्या चीज़ है यार, इतना पढ़ने का किसी के पास टाइम तो नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे आपको मिलता है एक एक्स्ट्रा स्मॉल साइज का बैंड, और SM यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसकी जो ब्रांडिंग है वो SM के नाम से है, मतलब स्मॉल और मीडियम साइज का है। अगर किसी के हाथ की कलाई मेरे जैसे नहीं है तो वो S और M लगाए, और मेरे जैसे हैं तो M और L लगाए, मीडियम एंड लार्ज। तो चलिए सबसे पहले निकाल देते हैं वॉच को। तो इसके सील को सबसे पहले हम यहाँ से खोल देते हैं, और ये आ गया ब्रांड न्यू एप्पल वॉच आपके सामने। थोड़ा सा स्क्रीन गंदा है यार। ये आ गया आपके सामने। इसको कर देते हैं बूट हम लोग, और फिर देखते हैं बूट के बाद ये कैसा डिस्प्ले फर्स्ट आता है। I've been dreaming.
कर दिया बूट, सारा कुछ सेटिंग हो गया। फिर से मैंने इसे रिस्टार्ट किया है और रिस्टार्ट देखते हैं कितना देर में ये होता है, जल्दी जल्दी हो जाए। बात करें अगर इसकी ओवरव्यू की, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है क्रॉन, इसे कहते हैं क्रॉन। इसका जो क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज जो रोटेशन है वो बहुत ही स्मूथ है। बटरी, घी, डालडा सबको मिला के जो स्मूथनेस बनता है वो ऐसा स्मूथनेस आपको यहाँ पे मिल जाता है। बात करें अगर बैक साइड की, तो यहाँ पे आपको मिलता है हार्ट रेट मॉनिटर और 2 पैनल मिलता है वो क्रैडल चार्जर के लिए। यहाँ पे आपको एप्पल वॉच का लोगो मिल जाता है, सीरीज 3 लिखा हुआ मिल जाता है। 42 mm एल्यूमिनियम केस, आपको ये एल्यूमिनियम केस की बात हो रही है, ये एल्यूमिनियम केस आपको मिल जाता है, केस में मिल जाता है। और ग्लास बैक आपको मिलता है। और बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है, यहाँ से आप इस तरह से इसे स्लाइड करके, मैं आपको दिखा दूँ कि इस तरह से स्लाइड करके आप इसके इस तरह से स्लाइड करके आप इसे निकाल सकते हैं। और अगर आपकी कलाई छोटी है तो आप ये S और M लगा लें, और बड़ी है तो M और L लगाएं। तो चलिए फिर से इसे हम लोग इसे इंस्टॉल कर देते हैं। इंस्टॉल करने का बेहद आसान तरीका है, यहाँ से आपको सिंपली स्लाइड करना है और यहाँ पे ये जाके लॉक हो जाएगा। तो यहाँ पे भाई ऑन हो जा। तो इसे बूट कर लिया, इसमें हमने अपना वॉच फेस भी ऐड कर दिया। और बात करें अगर इसकी क्लैरिटी की, तो क्लैरिटी इसकी बहुत अमेजिंग है, बहुत ज़बरदस्त है। बात करते हैं इसके, यहाँ पे क्रॉन को अगर हम प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आपके सारे एप्लीकेशन आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर बात करें तो यहाँ पे अगर फ़ोटोज़ की बात करें तो फ़ोटोज़ पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे फ़ोन का जो फ़ोटोज़ है वो सारा कुछ यहाँ पे आ जाएगा। और अगर इसे जूम करते हैं तो आप देख सकते हैं ये मेरा फ़ोटो है जो मेरे iPhone 6s में शूट हुआ है, वो फ़ोटो यहाँ पे आ रहा है। अगर आप इसे जूम करेंगे तो क्रॉन से आप अप एंड डाउन करके आप क्रॉन को जूम एंड जूम आउट कर सकते हैं। ये पूरा मेरा iPhone 6s का एल्बम है 32 GB का। तो आप देख सकते हैं सारा इसमें डिटेल है, क्या कौन सा फ़ोटो आपको देखना है, नहीं देखना है, सारा कुछ है। जूम इन जूम आउट आप इजीली कर पाएंगे इसमें। तो ये सारा इसमें आपको फंक्शन मिल जाता है। अब इसे बैक कर लेते हैं, फिर से क्रॉन को प्रेस करते हैं और ये बैक हो जाएगा। बात करें अगर हार्ट रेट मॉनिटर की, तो हार्ट रेट मॉनिटर मेज़र बहुत अच्छा है। पर्सनली मैंने इधर जो सेटअप करने में जो टाइम लिया तो वहाँ पे मैंने मेज़र करके देखा, एकदम एक्यूरेट एग्जैक्ट है। कंपेयर करूँ अगर Huawei Band 2 Pro से और MI Band 2 से, तो उनसे थोड़ा सा ये 1-2 पॉइंट ज़्यादा बताता है। लेकिन Huawei Band 2 Pro और Apple Watch Series 3 का एकदम बिल्कुल डिट्टो सेम, और वो भी एक बार नहीं 2 या 3 बार मैंने चेक किया तो वहाँ पे ये बताता है। तो चलिए इसे कर देते हैं बैक। और बात करें यहाँ पे आपके फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन है ये सारा आपके यहाँ पे होम स्क्रीन में आ जाएगा। क्रॉन से क्लॉकवाइज में करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा, और इसे बड़ा करेंगे तो आपका जो भी सारा मैसेज है, कॉल है, सारा कुछ इसमें नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपको। चलिए करते हैं इसे बैक और आ जाते हैं फिर से अपने क्लॉक पे। मैं आपको कुछ फेसेस दिखा देता हूँ। तो ये मैंने पर्सनली अपना फेस सेट किया है, यहाँ पे है बहुत सारे आपको इसमें फेसेस मिल जाएंगे, जैसे जस्ट लाइक दिस, एकदम प्लेन, बिल्कुल प्लेन। यहाँ पे आपको टाइम लैप्स मिल जाएगा। आप सारा कुछ सेटिंग कर सकते हैं, डेट सेट कर सकते हैं, डेट ऊपर रखना है या नीचे रखना है, टाइम क्या रखना है, 12 घंटे वाला रखना है, 24 घंटे वाला रखना है। नीचे में आप कोई भी अपना मैसेज रख सकते हैं, अलार्म रख सकते हैं, बैटरी परसेंटेज रख सकते हैं, तो बहुत कुछ रख सकते हैं यहाँ पे।
यहाँ पे मेरा पर्सनल फ़ोटो है। यहाँ पे एक और आपको वॉच फेस मिल जाता है। यहाँ पे भी एक और वॉच फेस मिल जाता है। यहाँ पे आपको सीरी का मदद मिल जाता है। तो एक बार मैं आपको दिखा दूँ, व्हाट्स द वेदर टुडे। तो ये जो हमारा जो धनबाद का है, ये वेदर यहाँ पे आपको डिस्प्ले के तौर पे मिल जाता है। चलिए इसे करते हैं बैक। और भी बहुत सारे वॉच फेसेस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। थर्ड पार्टी के वॉच फेस अगर नहीं पता इस्तेमाल कर पाएंगे या नहीं, अगर कर पाएंगे तो नेक्स्ट वीडियो मैं उस पर ही बनाने वाला हूँ कि थर्ड पार्टी के एप्लीकेशन इसमें सपोर्ट करते हैं या नहीं। तो इसमें बहुत सारे वॉच फेसेस आपको मिल जाएंगे अलग अलग डिज़ाइन के। ये है कौन सा है ये? अब आप देख सकते हैं, अगर आप मिक्की माउस को प्रेस करेंगे तो मिक्की माउस आपको टाइम बताएगा। 2:17 हो रहे हैं। तो इसमें दो है, एक मेल है और एक फीमेल मिक्की माउस है। यहाँ पे आपको मिल जाता है ये वाला एनिमेशन, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे वॉच फेसेस मिल जाएंगे। अब ये थी अनबॉक्सिंग वीडियो। अब करेंगे इसका बहुत सारा टेस्ट, बैटरी बैकअप कैसा है, परफॉर्मेंस कैसा है, फीचर कैसा है, क्या क्या हेल्पफुल है, क्या क्या हेल्पफुल नहीं है, सारा कुछ बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर मैं आपको बता दूं तो ये आपके फ़ोन से ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा, इसको ब्लूटूथ की ज़रूरत नहीं है। बात करें अगर कीपैड की, तो यहाँ पे आपको कीपैड मिल जाएगा। और मैं जस्ट लाइक एक कॉल करके देखता हूँ। और यहाँ पे हमने जैसे ही कॉल किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी कॉल हो रहा है। हैंग आउट यार, लगता है वो नंबर सही नहीं है। हाँ, आप रिंगटोन सुन सकते हैं। और इसलिए मैं काटना चाहता हूँ क्योंकि कॉपीराइट क्लेम बहुत जल्दी आ जाता है यूट्यूब पे। तो यहाँ से आप कॉल कर सकते हैं, हार्ट रेट अपना चेक कर सकते हैं, जब चाहे तब आप इससे हार्ट रेट अपना चेक कर सकते हैं। यहाँ पे बैटरी परसेंटेज है। अब टेस्ट करते हैं बैटरी बैकअप कैसा है। कि स्मार्ट वॉच में सबसे बड़ी कमी होती है कि उसका बैटरी बैकअप बहुत बेकार होता है। अब देखते हैं एप्पल वॉच सीरीज़ में क्या है, इसका बैटरी बैकअप कैसा है, इसका परफॉर्मेंस है। 1 दिन चलता है या 2 दिन चलता है या 1.5 दिन अगर चले तो बहुत बुरी बात है, अगर 1 दिन चले तो सही बात है, और 2 दिन चले तो बहुत अच्छी बात है। तो चलिए करेंगे इसका सारा कुछ टेस्ट, देखेंगे क्या कुछ है इसके अंदर। रोटेट करते हैं तो स्क्रीन का ब्राइटनेस बढ़ जाएगा, और इस तरह से मोहब्बत से घटा देते हैं तो ब्राइटनेस कम हो जाएगा। और ये जो बटन है, पावर बटन है, ये इसको कहते हैं क्रॉन, इसको कहते हैं पावर बटन। थोड़ा देर प्रेस करेंगे तो पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा और SOS इमरजेंसी कॉल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एक बार प्रेस करेंगे तो आपका जो भी टास्क मैनेजर में आपका जो भी एप्लीकेशन होगा खुला वो सारा आपको मिल जाएगा। क्लोज करना चाहते हैं तो रिमूव करें। मतलब बहुत इंटरेस्टिंग वॉच है। अगर आप चाहते हैं एक प्रीमियम वॉच, स्मार्ट वॉच लेना, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एप्पल वॉच सीरीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो दोस्तों ये थी अनबॉक्सिंग वीडियो। आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू सो मच।
dreaming.